राजगांगपुर थाना आंबेडकर कॉलोनी सुनील सागर ट्रेन धक्का मृत्यु घटी। सूचना था कि आज सकाळे अहमदाबाद एक्सप्रेस ट्रेन टी राजगांगपुर स्टेशन 2 नंबर प्लाटफॉर्म रे छिड़ा होइतिला। सही समय रे सुनील ट्रेन तलकू जाई 1 नंबर प्लाटफॉर्म जाउथिबा बेले ट्रेन रो चक्कारे पड़ी जाइथिले। फलरे सुनील शरीर और मुंड अलगा हो जाइथिला। ट्रेन जीवा परे यात्री माने देखि जीआरपी को खबर देथिले। खबर पाई एसआई सुशांत कुमार बेहेरा पहुंची सबको चिन्हट करथिले। परे परिवार लोकंकु जणाइथिले। खबर पाई घटनास्थल रे पहुंचथिले परिवार लोके। कांत बोबाली रे किछि समय पई ट्रेन जीवा आसबारे विलंब होइथिला। शेषरे जीआरपी सब व्यवच्छेद पई राजगांगपुर सीएससी को पठाई दैछंती। सेपटे राजगांगपुर जीआरपी पुलिस अधिक तदंत जारी रखिछि। राजगांगपुर अटल बिहारी पंडा रिपोर्ट रिपोर्टर्स टुडे।